हेलो फ्रेंड्स, अब हम बनाने जा रहे हैं एक स्पेशल देसी इनहेलर जो कि एक बहुत ही बेहतरीन घरेलू नुस्खा है आपकी सर्दी, खांसी, ज़ुकाम, बलगम, सर दर्द सबको दूर करने के लिए। तो इसमें हम इंग्रेडिएंट्स क्या डाल रहे हैं वो आप लोग देख लीजिए। ये देखिए, तुलसी पत्ता लिया है हमने, अदरक लिया है, ये हमने लिया है कैरम लौंग सीड्स, लिया है, ये लिया है हमने कलौंजी, और ये है काली मिर्च। ये सभी हमारे सर्दी, खांसी, ज़ुकाम, बलगम ये सब दूर करने के लिए बहुत बेहतरीन उपाय है और ये हमारी इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। तो ये हम एक स्पेशल भाप तैयार करेंगे, वेपर तैयार करेंगे जो कि नेचुरल इनहेलर है आपकी सर्दी, खांसी, ज़ुकाम सबको दूर करने के लिए। तो आपने इंग्रेडिएंट्स तो देख ही लिया है। अब हम इन इंग्रेडिएंट्स को देख लीजिए। अराउंड हाफ डिश वाटर लिया है, उसमें ये सारे इंग्रेडिएंट्स हम डाल देंगे और डालकर फिर हम इसे तेज़ आंच पर बहुत अच्छे से बॉईल करेंगे ताकि इसमें से बहुत ज़्यादा वेपर निकलने लगे और उसी वेपर को हम लोग को इनहेल करना है, अपने ऊपर चादर डाल के और इसे इनहेल करना है। देखिए, हमारा ये इनहेलर रेडी हो गया है और जो है जिन्हें खांसी, सर्दी, ज़ुकाम है वो इस चादर के अंदर बैठे हैं और वो जो है ये वेपर इनहेल कर रहे हैं ताकि उन्हें खांसी, सर्दी, ज़ुकाम से रिलीफ मिले। और ये बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी है। आप लोग भी, अगर आपको खांसी, सर्दी, ज़ुकाम, चेस्ट कंजेशन ये सब है तो आप ज़रूर ये फ्यूम्स, आप ज़रूर ये वेपर इनहेल करिए और अपनी सर्दी, खांसी, ज़ुकाम, बलगम इन सब से आप राहत पाइए। और जो है इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो लाइक करिए, शेयर